कार्रवाई होना चाहिए। खुलेआम ड्राइवर को थप्पड़ बरसा रहा है, इतना जोर थप्पड़ बरसाया। देखिए अब देखिए जल्द से जल्द कार्रवाई होना क्या चाहिए। कसूर होगा इस ड्राइवर का, बता सकते हैं? कमेंट बताइए और वीडियो को ज़्यादा किसने से हक शेयर दे करिए। दिया किसी ड्राइवर को मारने का? नीतीश कुमार जल्द से जल्द एसडीएम पर कार्रवाई करें, इसे जल्द से जल्द निलंबित करें। इसे किसी भी ड्राइवर को मारने का ऐसे हक नहीं डीएम है। पर जो है सख्त कार्रवाई होना चाहिए। खुलेआम